महाप्राण निराला की चर्चित कविता बादल राग। और उस बादल राग का यहाँ एक अंश कोर्स में है। बादल राग, बादल राग से प्रकृति से मनुष्य का सीधा रिश्ता है और बादलों की आगवानी पूरी पृथ्वी पर पेड़ पौधे प्रकृति से लेकर मानव संसार तक सबके सब बादल की प्रतीक्षा करते हैं, बादल का इंतजार करते हैं। बादल हमारे जीवन संसार में रस घोलता है, जल लेकर आता है और जल की दुनिया बनाने का काम, हमारे खेत खलिहान को समृद्ध करने का काम, हमारी मानवीय चेतना को जगाने और झकझोरने का काम बादल करता है। बादल राग, बादल क्या कहना चाह रहा है और बादल से मनुष्य का क्या रिश्ता है, कैसे बादलों के संग मनुष्य अपनी खुशी जाहिर करता है और उसमें भी सबसे ज्यादा बादलों के संग खुश वो लोग होते हैं जो खेती किसानी करते हैं, जो गरीब हैं, जो मजदूर हैं, जो किसान हैं। वे सारे लोग बादल की आगवानी करते हैं, प्रतीक्षा करते हैं। उनके खेत खलिहान में बादलों को आसमान की ओर हाथ करके मेहमान की तरह बादलों को बुलाते हैं। हमारे किसान बादलों की आगवानी करते हैं और जब बादल आते हैं, बादल के साथ बारिश होती है, जल की बूंदें पड़ती हैं, तो उससे सबसे ज़्यादा आनंदित और आह्लादित यदि कोई होता है तो हमारा किसान और मजदूर है। वे सारे लोग हैं जिनका जीवंत रिश्ता खेत खलिहान से होता है और इस बादल से वे सारे लोग जो अपने अपने घरों में बंद हैं, अपने महलों में बंद हैं, वे लोग बादल की इस तरह आगवानी नहीं करते। वह बादल की गर्जना से डरते हैं, घबराते हैं। आइए देखते हैं बादल राग के छठे अंश। तिरती है समीर सागर पर, तिरती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया, जग के दग्ध हृदय पर निर्दय विपल्लव की प्लावित माया। यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से, घन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, उर्मे पृथ्वी के आशाओं से नवजीवन को ऊंचा कर सिर ताक रहे हैं ऐ विपल्लव के बादल। फिर बार बार गर्जन वर्षण है मुसलधार, हृदय थाम लेता संसार, सुन सुन घोर वज्र हुंकार। असनिपात से साहित उन्नत सत सत वीर, छत बिछत हत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर, हंसते हैं छोटे पौधे लघुभार, सस्य अपार हिल हिल खिल खिल, हाथ हिलाते तुझे बुलाते, विपल्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते। अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जल विपल्लव प्लावन। क्षुद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर, रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर। रुद्रकोश है क्षुब्ध तोष अंगना अंग से लिपटे भी,
आतंक अंक पर कांप रहे हैं, घनी वज्र गर्जन से बादल त्रस्त नयन मुख ढांप रहे हैं। जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, तुझे बुलाता कृषक अधीर, ऐ विपल्लव के वीर, चूस लिया है उसका सार, हार मात्र ही है आधार, ऐ जीवन के पारावार। बादल क्या है? जीवन का पारावार है, जीवन को खेने वाला है, पार तक पहुंचाने वाला है। हमारे जीवन में समृद्धि, सुख और शांति बादल राग के साथ आती है। खेत खलिहान, बाग बगीचे सब बादल के साथ खिलते हैं और बादल को सबसे ज्यादा आह्लादित होकर यदि कोई बुलाता है तो छोटे छोटे हाथ बुलाते हैं, कृषक बुलाते हैं, मजदूर बुलाते हैं और वे नन्हे छोटे पौधे खिल खिल हिल हिल हाथ हिलाते बुलाते हैं जो खेतों में रोपे गए हैं। वे सब के सब बादलों की आगवानी करते हैं, प्रतीक्षा करते हैं। तुझे बुलाता कृषक अधीर, हे बादल तुझे कौन बुलाता है? किसान, कृषक, और तुम्हारी प्रतीक्षा वह अधीरता के साथ अधीर होकर करता रहता है। हर क्षण उसे इंतजार होता है, ऐ बादल तुझे वह बुलाता रहता है। ऐ विपल्लव के वीर, हे क्रांतिवीर, बादल क्रांति वीर है, सब कुछ को बदल लाता है। जो संसार बादल से पहले था वह संसार बादल के आने के बाद नए सिरे से नए धरातल पर नए रंग में रंग जाता है। बादल इस दुनिया को नए सिरे से रंग देता है। ऐ विपल्लव के वीर, तुझे बुलाता कृषक अधीर, कौन है? चूस लिया है उसका सार, जिसका सारा सार चूस लिया गया हो। हाड़ मांस ही मात्र ही है आधार, केवल हड्डियां बची हैं, वह कृषकाय किसान। हे बादल तुमको हाथ हिला हिलाकर तुम्हारी अगवानी करता है, तुझको बुलाता है, ऐ जीवन के पारावार। तुम उसके जीवन के पारावार हो, खेवनहार हो। हे बादल चले आओ, तुम आओ, तुम्हारे आने से उसकी दुनिया बदलेगी। तिरती है समीर सागर पर, हवाएं तिरती रहती हैं, आती और जाती रहती हैं। एक क्रम चलता रहता है लहरों की तरह। समुद्र पर हवाएं उठती हैं, आती हैं, जाती हैं। तिरती है समीर सागर पर, किस तरह? अस्थिर सुख पर दुख की छाया, सुख के ऊपर दुख की एक छाया परत पड़ी होती है। सुख एक बार आता है और चला जाता है, उसके ऊपर दुख की गहरी छाया पड़ी होती है। जग के दग्ध हृदय पर, इस संसार रूपी हृदय पर सुख दुख की छाया माया चलती रहती है। निर्दय विपल्लव की प्लावित माया। हे क्रांतिवीर, हे बादल, सब तुम्हारा ही इंतजार कर रहे हैं। तुम्हारी माया कब होगी इस दुनिया में आने की? यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से, यह तेरी रणतरी, यह तेरी नाव, यह तेरी नौका न जाने कितनी आकांक्षाओं को लेकर चल रही है। घन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, तुम्हारी गर्जना हो रही है, बिजलियां कड़क रही हैं। हे बादल तुम्हारी गर्जना से एक नई सर्जना चलेगी, तुम आओ। सजग सुप्त अंकुर, जो बीज पड़े हुए हैं धरती में, वह तुम्हारे आने के बाद ही उगेंगे, सामने आएंगे। उर्मे पृथ्वी के आशाओं से, पृथ्वी के हृदय में आशा हे बादल तुम्हारे कारण से बनती है। तुम ही नव जीवन दोगे
और तुम ही हमारे सर को उन्नत करोगे, ऊंचा ललाट लेकर जाओगे। ताक रहे हैं सबके सब तुमको देख रहे हैं, ऐ विपल्लव के वीर, हे क्रांतिवीर, ऐ विपल्लव के वीर, सबके सब तुम्हारा, तुम्ही को देख रहे हैं, तुम्हारे आश्रित हैं, तुम आओ और हमारी दुनिया को बदलो। फिर बार बार गर्जना होती है, नई सर्जना कीजिए। वर्षण है मूसलाधार, और चारों तरफ मूसलाधार जब वर्षा होती है तो सुन सुनकर घोर वज्र हुंकार, असन पाक से साहित उन्नत सतवीर, तुम्हारी गर्जना से, तुम्हारे मूसलाधार बारिश से एक समरसता छा जाती है, सब बराबर हो जाते हैं, सबको समान भाव से हे बादल तुम रंग देते हो। छत बिछत सत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धाधीर, तुम्हारे सामने कोई कैसा भी हो टिक नहीं पाता, तुम्हारी गर्जना में, तुम्हारे मूसलाधार बारिश में सबको बराबर करते हुए चलने की शक्ति है। हंसते हैं छोटे पौधे लघुभाग, पर बड़े बड़े जो पेड़ होते हैं, जो बड़े बड़े वृक्ष होते हैं, किसी का कितना बड़ा भी अहंकार हो, वो सब का सब धराशायी हो जाता है, और धीरे धीरे गगन स्पर्शी स्पर्धाधीर, हंसते हैं छोटे पौधे लघुभाग, जो बड़े हैं उनके अहम को तुम ध्वस्त करते जाते हो। हे बादल, तुम सबको बराबर एक भूमि पर लाकर रख देते हो, पर जो छोटे हैं, जो छोटे छोटे पौधे हैं, सस्य अपार, वही खिलते हैं, आह्लादित होते हैं, हिल हिल खिल खिल हाथ हिलाते हैं, तुझे बुलाते विपल्लव रव से छोटे ही शोभा पाते, तुझे बुलाते हैं, और हे क्रांतिवीर, हे बादल, तुम्हारे आने से वे छोटे लोग जो गरीब हैं, जो बेबस हैं, वह खुशी से आह्लादित हो जाते हैं और वही तुमको बुलाते हैं। विपल्लव रव से छोटे ही शोभा पाते हैं, विपल्लव रव से छोटे शोभा पाते हैं। अट्टालिका नहीं है रे, जिसे तुम महल कह रहे हो, अट्टालिका कह रहे हो, वह अट्टालिका नहीं है, वह तो आतंक भवन है। वहां से आतंक की रचना की जाती है, वहां से लोगों को दबाया जाता है, परेशान किया जाता है। आतंक भवन सदा पंख पर ही होता, जल विपल्लव प्लावन, क्षुद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर, रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर। बड़े लोग कांप रहे होते, पर शैशव का सुकुमार शरीर रोग में शोक में भी हंसता रहता है, खिलता रहता है, कोई फर्क नहीं पड़ता कैसी संरचना बन रही है, कैसी संरचना बिगड़ रही है। वह हर स्थिति में अपने को समत्व भाव से रखता है और खिलखिलाता रहता है। रुद्रकोश है, बहुत क्रोधित है, क्षुब्ध कोश है, तोष है, क्षुब्ध है, रुग्ध है, अंगना अंग से लिपटे भी, और कुछ लोग अंग से लिपटे हुए भी हैं, पर आतंक अंक कांप रहे हैं। पर वो आतंक से, हे बादल, हे क्रांतिवीर, तुम्हारे उपस्थिति से, तुम्हारे घोषणा मात्र से वो कांप रहे हैं। धनी वज्र गर्जन से बादल, तुम्हारी गर्जना से हे बादल, जो अमीर ज्यादा हैं, जो बहुत अमीर हैं, वो कांप रहे हैं, अपने महलों में छिपे हुए हैं। पर बादल, तुम्हारे स्वागत में वे सारे लोग आ गए हैं जो खेत में हैं, खलिहान में हैं, जो छोटे हैं, जो किसान हैं, जो मजदूर हैं, और जिनका जीवन की समृद्धि से सीधे रिश्ता है। जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, भले वो कमजोर पड़ गए हों, उनके हाथ बड़े न हों, विशाल न हों, टूटे हाथ से भी वो तुम्हारा अभिवादन करते हैं। जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, उनका शरीर गल गया है, फिर भी वो
साहस नहीं खोते और हे बादल तुम्हारी प्रतीक्षा करते रहते हैं। तुझे बुलाता कृषक अधीर, तुझे कृषक अधीरता के साथ बुलाता रहता है। ऐ भी पल्लव के वीर, तुझे बुलाता कृषक अधीर, ऐ भी पल्लव के वीर, हे क्रांतिवीर, तुम्हें कोई और नहीं बुलाता, तुझे तो यह कृषक बुलाता है, वही तुम्हें बुलाता है। चूम लिया है उसका सार, उसका सारा सार तत्व मूल तत्व चूम लिया है, हाड़ मात्र ही है आधार, अब तो केवल हाड़ मात्र बचा है, वही उसका आधार है। पर हे भी पल्लव के वीर, तुम जब आते हो उसके जीवन में तो उसका जीवन पार लग जाता है, वह खुशियों से झूमने लगता है, वह खुशियों से नाचने लगता है, गाने लगता है, तुम उसकी दुनिया में बदलाव लाते हो। इस तरह से बादल राग निराला जी की बहुचर्चित कविता है। यह कविता क्रांति की है, यह कविता किसान मजदूर के जीवन में खुशहाली लाने की कविता है और उस स्थिति की भी कविता है कि कैसे बादल राग से धनी कांप रहे हैं और किसान आह्लादित होकर बादलों का स्वागत करता है, गीत गाता है और कृषक के गीत में जीवन की प्रियता है, संसार का राग है और उस राग में बादल की गर्जना है, बादल की वर्षणा है।